काफ़ी सारे लोग मुझसे ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैंने जो सैमसंग गैलेक्सी A8 प्लस परचेज़ किया है इसकी ऑडियो और वीडियो क्वालिटी टेस्ट मैं उनको दिखाऊं। सो गाइस, मैं हूं ईशान और आप देख रहे हैं सैमसंग गैलेक्सी A8 प्लस की वीडियो क्वालिटी। साथ ही मैंने यहाँ पर ये एक माइक लगाया हुआ है, बोया का ये माइक है। तो जो आप वॉइस सुन रहे हैं ये इसी माइक से वॉइस है। अभी जो इसके बाद आप वॉइस सुनेंगे वो इस मोबाइल फ़ोन के इंटरनल माइक से सुनेंगे, लेकिन जो आप वीडियो क्वालिटी देख रहे हैं ये इसी फ़ोन की है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, अब जो आप वॉइस सुन रहे हैं ये वॉइस इस मोबाइल फ़ोन के इंटरनल माइक से है। ये जो आप वीडियो क्वालिटी देख रहे हैं यहाँ पर कोई लाइट नहीं लगी हुई है, बल्कि ये एक नेचुरल लाइट है जो कि मेरे ड्राइंग रूम में आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अपने फ्लैट की बालकनी में हूँ और ये बिल्कुल नेचुरल लाइट में वीडियो आ रही है। ये अब तक जितनी भी वीडियो मैंने शूट की है सारी फ्रंट कैमरे से की है। इसके बाद से जो वीडियोस होगी वो मैं आपको इसके बैक कैमरे से दिखाऊंगा। ये वीडियो इस मोबाइल फोन के बैक कैमरे से आ रही है। यहाँ पर ये इंडोर की रूम की वीडियो है। यहाँ पर सिर्फ एक लाइट जल रही है और उसमें आप ये वीडियो चेक कर सकते हैं कि कैसी क्वालिटी आ रही है। इस टाइम रूम में कोई लाइट नहीं है, सभी लाइट्स बंद है और ये सिर्फ नेचुरल लाइट है जो खिड़की से थोड़ी सी आ रही है। तो उसमें भी आप इसकी वीडियो क्वालिटी देख सकते हैं। सो गाइस, जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, अगर कोई YouTube के लिए वीडियोस बनाना चाहता है और उसके पास इतना बजट नहीं है कि वो एक DSLR परचेज कर सके, तो उसके लिए सैमसंग गैलेक्सी A8 प्लस एक अच्छा स्मार्टफोन है। 23,000 रुपीज़ में ये एक बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन है, क्योंकि अगर आप वीवो परचेज कर लेते हैं तो वो एक्सटर्नल माइक को सपोर्ट नहीं करेगा, और अगर आप ओप्पो परचेज कर लेते हैं तो वो भी सभी एक्सटर्नल माइक को सपोर्ट नहीं करता है। लेकिन सैमसंग के जितने भी स्मार्टफोन्स हैं वो सभी एक्सटर्नल माइक्स को भी सपोर्ट करते हैं। अगर आपके पास इससे भी कम बजट है तो आप सैमसंग का कोई कम प्राइस वाला स्मार्टफोन भी खरीद सकते हैं। आपको एक स्मार्टफोन खरीद लेना है, साथ ही आपको एक 200 रुपीज़ का माइक अमेजोन से मिल जाएगा। वो माइक परचेज कर लेना है और आप यूट्यूब के लिए जितनी अच्छी चाहे उतनी अच्छी वीडियोस बना सकते हैं। क्वालिटी आप देख सकते हैं और वॉइस क्वालिटी भी आप सुन ही सकते हैं। सो गाइस, ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं।